हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल 9 स्टार्स। तो आज हम बनाएंगे बर्ड पॉपअप कार्ड। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो स्टार्ट होने से पहले मैं आपको मटेरियल्स रिक्वायर्ड बता देती हूँ। तो मटेरियल्स रिक्वायर्ड है A4 शीट, 2 एक डार्क कलर का कलर शीट और एक वाइट कलर का शीट। ओके, नेक्स्ट है पेंसिल, सिजर्स, फेविकल और ग्लू स्टिक, sketch pens और color pencils और crayons। So let's get started। तो सबसे पहले आपको अपने पेपर को लैंडस्केप शीट्स की तरफ रखना है। ओके, लैंडस्केप की तरफ लाइक दिस। आपको दोनों पेपर लैंडस्केप में रखना है। ओके, सो नेक्स्ट है फोल्ड बोथ पेपर्स इन हाफ। मतलब आपके दोनों पेपर्स को हाफ फोल्ड करना है हाफ में। तो मैंने फोल्ड कर लिया है इसको पहले से ही। तो मैं वाइट कलर को फोल्ड करते हुआ तो मैंने अपने शीट्स को फोल्ड कर लिए हैं अच्छे से। सो नेक्स्ट स्टेप है टेक द लाइट कलर्ड पेपर एंड मेक अ कट फॉर द माउथ ऑन द फोल्डेड साइड। तो आपको वाइट कलर, आपको सबको ही पता है वाइट कलर इज ऑलवेज द लाइटेस्ट कलर। ओके, तो उसको क्या करना है, मिडल में आपको लाइन नहीं बनाना है। इधर ऊपर नहीं तो यहाँ पे बना सकते हैं, बट मिडल में नहीं बनाना है। लाइन फिर काटना है। तो मैं अभी लाइन बना के काट रही हूँगी। तो मैं यहाँ पे काट रही हूँ। जितना मैंने काटा है उतने ही आप काटोगे। आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। और खुले पार्ट में मत करना, बस बंद पार्ट वाले में करना। हाँ गाइस, तो फिर आपको काट लेना जितना लाइन बना है। ओके गाइस, तो मैंने लाइन काट लिया है। तो फिर नेक्स्ट स्टेप है ड्रॉ द लिप्स ऑफ योर कैरेक्टर। ओके, तो लिप्स आपको पता है ना कैसे बनाते हैं, ट्रायंगल डक मतलब चिक का ट्रायंगल होता है ना। तो लेट्स मेक इट। तो गाइस, आपको लाइन ड्रॉ करने कर लिया है। ऐसे लाइन ड्रॉ करना है आपको। लाइन के बाद 2 to 3 इंचेस का बनाना है लाइक। ओके, तो मैंने 2 इंचेस का बनाया है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। नाउ फोल्ड अलोंग द लाइंस टू मेक द लिप्स। तो आपको इन दोनों को फोल्ड करना है, इन दोनों लाइंस को। ओके, देखिए ऐसे लाइन ऐसे फोल्ड करना है। ओके, नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। ओपन द फूल्स, मतलब इसको ओपन कर देना है फिर से। नेक्स्ट स्टेप है पुश द lips into the folded card like below। तो ये जो दोनों हैं आपको खोलना है, पहले खोलना है, ठीक है। फिर
आपके जो लाइंस हैं ना उनको पुश कर देना है लाइक दिस। आपको मिडल में फिंगर रखना है, पुश, मिडल में रखना है और पुश, पुश करते जाइए। बस आपको अंदर फोल्ड करना है, तो मैंने कर लिया है। आप सोचना मत कि मैंने काटा है, बट कि ये अंदर फोल्डेड है। ओके, जब आपने ये हो गया है आपका अंदर से फोल्ड, तो नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। पुश द लिप्स इनटू द कार्ड, फोल्डेड कार्ड लाइक बिलो। तो आपको ऐसे पुश करना है, ठीक है, और फिर बन जाएगा, कार्ड बन जाएगा, ठीक है। और उसके अंदर एक चिप भी बनानी है। अब तो लास्टली आपको ये चाहिए होगा, ये वाला शीट, कलर शीट, तो ठीक है। तो आपको ओपन करना है उसको और उसके लेफ्ट साइड में चिपकाना है, ठीक है। तो मैं अभी चिपका लेती हूँ। उसके लिए ग्लू चाहिए हो गया। ग्लू लगा लिया है। अब मैं चिपकाऊंगी पीछे को। अब आपने जब लगा लिया है ग्लू, तो आपका बना नहीं अभी चिक, ये बस माउथ बन गया है, उसका ड्राइंग भी करना है। तो आपको पीछे यहाँ पे ग्लू लगाने से पहले यहाँ पे चिक बना लेंगे हम, फिर हम उसको कलर करेंगे। मैं आपको बता दूंगी कौन सा कलर यूज़ करना है। उससे पहले आपको बंद भी करना है साथ में, इसको बंद ही करके आप हमेशा बना सकते हो उसको। हाँ गाइस, तो आपने जब पेस्ट कर लिया है, तो अब हम चिक बनाएंगे। बट चिक बनाने से पहले हमको पहले ग्लू को ड्राई होने के लिए वेट करना होगा। तो मैं मिलती हूँ आपको 10-20 मिनट्स के बाद। ओके गाइस, तो मैंने अब चिपका लिया है दोनों जगह को, क्योंकि मैं अब ड्रॉ करने वाली हूँ और ये ग्लू सूख भी चुका है मेरा। तो अब हम ड्रॉ करेंगे चिक को। तो मैं आपको ड्रॉ करके मिलती हूँ 2 मिनट में। हाँ तो गाइस, तो मैंने ग्रास भी बनाया थोड़ा सा, और ये देखिए मेरा बन चुका है कार्ड। तो इसका मुंह भी बन चुका है। आप चाहे तो इसमें कुछ भी रख सकते हैं, इरेजर, जैसे मैं अपना अभी इरेजर रखूँगी, मेरा इरेजर इसके अंदर, बट ये अच्छा हैंडल है, इसमें थोड़े अपने छोटे छोटे कैंडीज भी रख सकते हैं। अपने मेरे भाई बहन, मेरे सिस्टर से थोड़े से तो छुपा ले लेती हूँ ये सारी कैंडीज, तो उसमें रख सकते हैं। तो बन गया मेरा। तो जब बन जाएगा आपका, तो आपको लिखना है बी केयरफुल देयर इज अ चिकन साइड, और एक्सक्लामेटरी को लगाना है, एक्सक्लामेटरी सिंबल, ठीक है। और फिर आपका डन। तो ये था आज का वीडियो। सो आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए बाय बाय।